मधु न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। भीषण गर्मी में पानी की किल्लत के चलते शहर की सीमा से सटे बंदिया गांव के ग्रामीणों ने दर्जनों की संख्या में एकत्रित होकर सरकार और प्रशासन को कोसा। रंगू तो खड़ा हुआ है। आरपीएस ऑफिस के पीछे गांव बंदिया है ना। इसकी सुनवाई के लिए तो कोई भी आगे नहीं आता है, और आता भी है तो वो एक झूठा आश्वासन देने के लिए, जैसे समझ लो कि हफ्ता 10 दिन के लिए आया, दे गया, जैसे कोई बच्चों को टॉफी देता है ना, वैसे समझा बुझा के चल जाता है ना। एक बार गंदे पानी के लिए भी हमने शिकायत की तो उसमें थोड़ा सा हो गया, जाने का पानी सही आने लग गया। मैंने 2 महीने ये सर्दी से निकल गई। अब सर्दी में तो किसी को पानी की इतनी जरूरत पड़ती नहीं। अब जैसे गर्मी आई है हमारे वही परेशानी वापस चालू। कितने दिन में पानी आ रहा है? और ये 6 दिन से पानी आ रहा है। कल 6 दिन में, कल रात को पानी आया था, सुबह चला 1-1.5 घंटा है ना, वो भी मशीन से चलाना पड़ा। तो हमारे को फायदा क्या है, हमने एक घर में 3-3 कनेक्शन लगाए मैंने, उसमें 20,000 का खर्चा आया मेरे, है ना। वो 20,000 मेरे को तो अभी तक उसका ब्याज ही भुगतना पड़ रहा है। तो फिर हमारा फायदा क्या है ये बताओ पानी का? लाइन में पानी आने का मतलब है 20-25 मिनट, वो तो 6 इंच की लाइन लगाने का फायदा क्या हुआ फिर बताओ? कभी शिकायत दिया आपने इसको लेकर? अभी 6 महीने उसको कनेक्शन को लगे हुए नहीं हुए, लाइन को डाले हुए नहीं, तो अब शिकायत किसको करने जाऊँ बताओ? पानी की समस्याओं को लेकर कोई अधिकारी से मिले? अभी तो कोई आया नहीं है, हम नहीं मिले, हम जानते ही नहीं है किससे बात करें जाओ। कोई अधिकारी आज तक? कोई अधिकारी आके हमारे को ये नहीं पूछा कि भाई तुम्हारे कैसे, हमारे लाइन लगाने के लिए आ गए और वो क्या कहते हैं ना, वो काटने के लिए आ गए कि रसीद काट दो, 955 रुपए की रसीद काटो, पानी बोल अच्छा आएगा, कुछ भी हो जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। सब मोहल्ले में हर घर से 955 की रसीद कटवा ली। अब वो पैसे गए गवर्नमेंट में और हम अब धक्के खा रहे हैं। क्या चाहते हैं आप लोग? हम ये चाहते हैं कि हमें रोज पानी मिले, और कम से कम एक दिन छोड़ के एक दिन आवे, कम से कम 1-1.5 घंटा तो पानी आवे, जिसमें हमारे घर की पूर्ति चले। मेरा नाम रुक्मणी है। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 14 दिनों से राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं और चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगे जल्द पूरी न हुई तो वे भूख हड़ताल करेंगे। पूरी करो हमारी मांगे, पूरी करो आरपीएससी, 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 हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2000 मांगते हैं, हम हमारा हक मांगे। आरपीएससी, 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 आरपीएससी। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 की रीशफल वेटिंग को जारी करने हेतु विरोध प्रदर्शन किया गया है। मुख्य सचिव को ज्ञापन दिया गया है। अगर हमारी आज तरीके से मांग नहीं मानी गई तो बुधवार से हम धरने प्रदर्शन पर बैठेंगे और भूख हड़ताल पर बैठेंगे। क्या मांगे आपकी? वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 का रीशफल व प्रतीक्षा सूची जारी करने हेतु। क्या आपका कोई धरना वगैरह भी चल रहा है? धरना चल रहा है 14 दिन से। नहीं सुन रहे बिल्कुल भी? 14 दिन से धरना चल रहा है, बिल्कुल भी नहीं सुन रहे क्या? और बिल्कुल नहीं सुन रहे हमारी बात। क्या चाहते हैं आप लोग? हम रिजल्ट चाहते हैं, और जल्दी रिजल्ट शीघ्र जारी नहीं किया तो हम बुधवार से भूख हड़ताल पर बैठेंगे। ठीक, आपका नाम? डॉक्टर कन्हैयालाल चौधरी। आर्यभट्ट कॉलेज से बाहर रोगी को छोड़कर जयपुर से अजमेर आ रही एम्बुलेंस वाहन और सीआरपीएफ के एम्बुलेंस वाहन की आपस में जोरदार भिड़ंत। अलवर गेट थाना क्षेत्र के आना सागर स्केप चैनल के पास स्थित मंदिर के बाहर युवक का शव मिलने से सनसनी फैल गई। गुजर धरती आना सागर स्केप चैनल के पास में आप देखिए कि मंदिर है। वहाँ पर एक व्यक्ति मृत पाया गया है, जो उसकी शनाख्त हो चुकी है। उसके परिजन यहाँ पर आ चुके हैं। उसका नाम नितिन सन ऑफ अशोक कुमार
जो कि बिहारीगंज गोवा कॉलोनी का रहने वाला है। ये आदतन शराबी है। ये उदयपुर में कोई कार्य करता था, वहाँ से आकर के ये करीबन 2 दिन से यहाँ पर बैठ कर के शराब पी रहा था और अधिक गर्मी और अधिक शराब पीने की वजह से इसके मृत्यु हुई। इसके परिजनों को मैंने बात करी, उनको बोला कि भाई इसका अगर पोस्टमार्टम वगैरह कराना है, तो उन्होंने बोला नहीं, हमको कोई किसी पे शक नहीं है और हमको कोई पोस्टमार्टम वगैरह कुछ नहीं कराना। अलवरगढ़ थाना भी यहाँ पर उनको ही सूचना दे दी गई थी और इससे पहले मैंने यहाँ पर 108 को बुलाया था, तो उन्होंने इसको देख करके मृत घोषित करके उन्होंने बोला हम इसको नहीं लेके जाएंगे। फिर मैंने लोगों को जानकारी दी, तो लोगों ने पूछताछ करके फिर इसके परिजन आए और यहाँ पर देखा कि ये एक व्यक्ति है जो कि जिसका नाम नितिन कुमार है और ये मृत पाया गया है और इसके परिजनों को कोई शक नहीं है और ना कोई पोस्टमार्टम कराने जाते हैं। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने सोमवार को जवाहरलाल नेहरू अस्पताल का दौरा करके सरकार पर अस्पताल में अव्यवस्थाओं का आरोप लगाया। कोई इसमें इन्फेक्शन हो, ये सब खुले में पड़ा रहता है। कोई भी व्यक्ति जाकर के कहीं पे भी रखता है। ये लेकिन प्रशासन के अंदर कोई भी नहीं है कुछ भी योजना, ये उसकी लाइन है। कॉमन लाइन को इसके अलावा हर आदमी का पड़ा हुआ है। ये व्यवस्था है सरकार की और ये व्यवस्था सारे विभाग लोग लाइन में लगेंगे, घंटों तक लाइन में लगेंगे। कोई भी आपने पानी की व्यवस्था है, किसी प्रकार की बैठने की व्यवस्था है। इन लोगों के लिए अगर व्यवस्था नहीं है तो बीमार आदमी या घर वाले ये भी काम करेंगे, बीमारी समझ के लाइन में आकर के लगेंगे। अजमेर प्रशासन, जेएलएन प्रशासन क्या कर रहा है, ये सब चीज़ें जो बड़ी बड़ी बातें बोली जाती है कि ये चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना है, मुफ्त दवाई योजना है, हर चीज। आज हम देखेंगे कि जो लोग एडमिट हैं उनको बिस्तर पर दवाई मिल रही है या नहीं, कोई व्यवस्था है, कोई कोविड नियम का पालन है, कोई जना किसी को दूर होने के लिए नहीं बोल रहा है। मास्क लगा के कोई भी व्यक्ति यहाँ पर आएगा तो डेफिनेटली बीमार ही होगा। हर व्यक्ति ये जानता है यहाँ पर बदबू आ रही है, हर एक से पूछिए बदबू आ रही है, बीमारी का कोई नहीं है और इन्फेक्शन इतना हो सकता है यहाँ पर। ये जेएलएन का प्रबंधन है। दरवाजे छोड़िए, अंदर कोई जना जाएगा तो उसकी उल्टी आ जाएगी, इतनी बदबू है। कोई समय नहीं है, एक बार नहीं कई बार हो चुकी है। आप लोग कैसे मरीजों को ट्रीट कर रहे हैं, कैसे लोगों को ट्रीट कर रहे हैं, जैसे जानवर हो। अस्पताल प्रबंधन को ध्यान देना चाहिए। यहाँ पर कॉरिडोर में बदबू है, टॉयलेट्स में बदबू है, टॉयलेट गंदे पड़ी है, हाथ धोने की व्यवस्था नहीं है। आइए सुने लोगों से क्या क्या है, ये बोल रहे हैं। पहले नहीं यहाँ पे जनता भी करती है, जनता भी करते हैं, सफाई निकल नहीं है। मेन चक्कर जहाँ सफाई नहीं होगी वहाँ बीमारी और ऐसी जगह जहाँ पर बीमारी को ठीक कराने आते हैं लोग, तो नेचुरली जर्म्स वगैरह होते हैं। आप उसमें क्या करो, वो दांत बंद करके जा रहे हैं। अपने सारे वार्ड में व्यवस्था है, आप देख लीजिए, सारी वार्ड में व्यवस्था है। जहाँ तक मैं थी, जब मेरे फादर या एडमिट थे तो हमको खुद जाना पड़ता। अब ठीक हो गई है व्यवस्था। अभी तो मैं जाकर लेके आ रही हूँ और साइन भी हमसे करवा रहे हैं। आप अभी यहाँ खड़े रहिए, कोई लाता है, कोई तो लाता ही नहीं है। कोई लाता है, कोई लाता है। अभी आप 5 मिनट बाद देखिए,
आपके लिए मैं आपके साथ ही हाँ अभी आप देखना एक मिनट आप अंदर आते हैं मैडम अंदर जो आते हैं मैडम अंदर मैडम बैठे सुना जी तो बोल रहे हैं ना आप उनसे स्टाफ लेके नहीं आ रहा आप उनसे पूछिए तो सही हाँ नहीं वो ठीक है मैम आप डॉक्टर साहब भी अंदर है ना इसलिए कह रहे हैं देखने को खड़े हैं कि वोट बॉय कितने आ रहे हैं। ये देखो जो सही है ढिंढोरा पीट रहे हैं, हम दवा योजना की बात कर रहे हैं, ये सच्चाई है। आप लोग क्या करें अपने परिजनों की अपने ही लाइनों में खड़े तकरीबन कितनी देर तक खड़ा रहना पड़ता है, आधा एक घंटा लगता है और वहाँ वो परिजन के पास दूसरा व्यक्ति बैठा है कोई भी नहीं मरीज है ना और कितना गंभीर है आप देख सकते हैं। परिजन लेकर जा रहे हैं कोई और नहीं वोट लेके जा रहे हैं टोली परिजन लेके जा रहे हैं कागज बना हुआ है तो नहीं कर रहा है लेके आया हूँ बिहार से रिकॉर्ड नहीं है भैया साइड में जाओ आप यार मुझे बताइए अगर वो लेकर भी नहीं आएगा तो कैसे चलेगा। आपने वार्ड बॉय की व्यवस्था नहीं है देखने को मिल जाती हैं। आपको पहले आपने देखा लाइनों में खड़े हुए लोग चिरंजीवी योजना के लिए, उसके अंदर अपने आप को रजिस्टर कराने को, दवाई लेने के लिए लोग बाग खड़े हुए हैं, हर जगह लोग खड़ा है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लोग अपने परिजनों का जो भी वो लेकर के आते हैं पेपर्स जांच के लिए, वो परिजन खुद लेकर आ रहे हैं। जो बीमार व्यक्ति है उसके पास हमेशा कोई और होता है, यहाँ वार्ड बॉय की कोई व्यवस्था नहीं है। अगर टॉयलेट जाना हो, कोई भी किसी भी प्रकार का मरीज का काम हो, तो मरीज का काम कौन करता है? उसका परिजन। अस्पताल की तरफ से कोई भी व्यवस्था नहीं होती है। और अगर आप अस्पताल प्रबंधन की बात करते हैं तो वो बोलते हैं कि हमारे पास इतने लोग नहीं हैं। अगर लोग नहीं है तो लोग भर्ती कीजिए ना। डॉक्टर नहीं है, एसी बंद है, यहाँ पर चलता नहीं है कुछ भी। कल भी मैं आई थी, कल भी यही था। तो ये है अस्पताल की अव्यवस्था या कुव्यवस्था, उसका पर्दाफाश कर रहे हैं आज। तिलोरा में विवाहिता युवती ने संदिग्ध परिस्थितियों में फांसी लगाई। मिली थी कि तिलोरा गांव में राजू मेघवाल है, उसकी बेटे की गोद में फांसी खा ली थी। तो तिलोरा कोर्ट में उसकी लाश को सील कर रखवा दिया है और उसके पीयर पक्ष को सूचित किया है, वो आएंगे, उसके बाद जो भी कार्रवाई होगी नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर करें।